الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأهل بيته وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي او كما قال عليه الصلاه والتسليم محترم حضرات سامعین کرام عزیز نوجوانوں کئی مجالس کے اندر تحفظ ختم نبوت کے سلسلے میں بہت ساری باتیں آپ کو سنائی گئیں مذاکرے میں لائیں کیونکہ ختم نبوت یہ ہمارا ہم سب کا ایمان ہے اسلام کی بنیادی عقائد میں ختم نبوت کا عقیدہ بہت ہی سنسٹو اور حساس مسئلہ ہے اس کے بغیر نہ ہمارا ایمان مکمل اس کے بغیر نہ ہمارا اسلام مکمل اگر کسی نے کلمہ پڑھا اللہ کی 100% وحدانیت کا قائل تو ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت آخری رسول ماننا اس کا سب سے اہم فریضہ ہے قادیانی بھی رسول مانتے اس میں کوئی انکار نہیں ہے لیکن بحیثیت آخری رسول کے وہ منکر ہیں اسی وجہ سے وہ کافر ہیں اور ایک ختم نبوت ایک ایسا اسلام کے اندر ایک ایسا ٹاپک ہے جس ٹاپک کے تحت میں بہت سارے باطل حملوں نے اس پر حملہ کیا ہے اور ایک ایسا حساس مسئلہ ہے اس مسئلے کے سلسلے میں عوام تو عوام اچھے خاصے دیندار لوگوں کو بھی معلوم نہیں کہ ختم نبوت کا مسئلہ کیا ہے اس لیے باطل اور کافر نے اس ٹاپک کے ذریعے سے امت کو جتنا اس کا شیرازہ بکھیر دیا لاکھوں ہزاروں لوگوں کے ایمان کے وہ چور بن گئے اس لیے ختم تحفظ ختم نبوت یہ ہمارا ہم سب کا ایمانی فریضہ ہے اس کے بغیر دین ناقص اس کے بغیر ایمان ناقص اس کے بغیر اسلام ناقص اور یہ بات بھی آپ کے سامنے آئی کہ نبوت کے زمانے سے لے کر اب تک اور قیامت تک ایسا سلسلہ رہے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیأتی ثلاثون کذابون کہ میری امت میں 30 جھوٹے پیدا ہوں گے ہر جھوٹا دعویٰ کرے گا کلہم یزعم انہ نبی وہ نبی ہے انا خاتم النبیین علی نبی آبادی لوگوں میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے اب تک کی جو جتنی مجلسیں اور جتنی سیریز چلی ہیں اب تک کی مجلسوں میں قادیانی کا تذکرہ آیا کہ قادیانیت کون ہے قادیانیوں کے عقائد کیا ہیں قادیانی ہمارا ہی لباس پہنتے ہیں ہمارا چہرہ چھوڑتے ہیں بظاہر شکل و صورت سے مسلمان نظر آتے ہیں پھر کافر کیوں کہا جاتا ہے اور ان کا جو فیلڈ ہے محنت کرنے کی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں اور اسی طریقے سے ایجوکیٹڈ پرسنز ہیں اور وہ دیہات اور وہ کھیڑے وہ ولیجز جہاں پہ لوگ دین سے بالکل غافل ہیں ان علاقوں پر وہ ٹارگٹ رکھ کے مسلمانوں کو کیا کر رہے ہیں اسلام سے نکالنے کی ناپاک کوششیں کر رہے ہیں تفصیل کے ساتھ ان کا ایک خواب کا آپ کے سامنے آیا اب ہمارا جو دوسرا سٹیپ ہے ختم نبوت کا ٹاپک تو ڈائریکٹلی وہ ختم نبوت کا نہیں ہے لیکن جو فتنہ ہمارے سامنے 10 سال پہلے آیا ہے شکیل ابن حنیف کا فتنہ یہ قادیانیت سے زیادہ بہت ڈینجرس ہے آپ پہچان بھی نہیں پائیں گے ان لوگوں کو وہ حلیے میں بالکل ہماری طرح ہیں کم از کم قادیانی تو 2-4 باتوں میں باہر پڑے گا 2-4 باتیں آپ اس سے کرو گے تو باہر پڑے گا یہ ایسا خطرناک زہریلا فتنہ ہے وہ سال گزر جائیں گے سالہا سال گزر جائیں گے اندر کی غلاظت اور خباثت باہر نہیں پڑے گی 10 سال سے زیادہ عرصہ نہیں ہوا فتنہ انٹروڈیوس ہو کے اس فتنے کا نام شکیل ابن حنیف میں نے پہلے بھی بتایا کچھ ٹاپکس ایسے ہیں جن ٹاپک کو لے کر وہ امت میں جو ہے فتنہ پھیلاتے ہیں ایک تو دجال کا نکلنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آسمان سے نازل ہونا اور اسی طریقے سے مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا خروج پیدا ہونا یہ وہ ایسے 3 ٹاپکس ہیں جس کے سلسلے میں بہت بڑا طبقہ ان 3 ٹاپکوں سے بالکل غافل ہے
और इसी तीन टॉपिकों के जरिए से ये लोग दावा करके इस रास्ते को अपना रहे हैं। मैंने बताया ना कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मसीह मौत का दावा भी किया, उसने कहा कि मैं मेहदी हूं भी कहा, उसने यहां तक कहा मैं ईसा अलैहि सलाम भी कहा, झूठे दावे किए कि नहीं उसने। तो इसी तरीके से शकील इब्ने हनीफ का फितना, शकील इब्ने हनीफ वो इस फितने का फाउंडर है, बानी है, बिहार के एक छोटे से इलाके में पैदा हुआ, पेट पालने की नीयत से, कमाने की नीयत से दिल्ली आया। जब देखा कि फाइनेंशियल ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, बिल्कुल पैसों की जो है और दौलत की बड़ी कमी है, उसने क्या कर दिया, बहुत सारी चीजों को गौर किया कि उम्मत में किस चीज की कमी है, एक रास्ता चुन लिया और इस्लाम पर स्टडीज उसने हासिल की और उसका गलत इस्तेमाल करके, अलग अलग दावे करके अपना एक फैन फॉलोइंग छोटी सी बना लिया दिल्ली के अंदर। जिससे भी मिलता साइंस को, क्योंकि दुनिया का एजुकेटेड पर्सन था, तालीम असली तालीम हासिल किया हुआ था, साइंस को कियामत की निशानियां दो जोड़ के बयान करता था। तो जाहिर सी बात है, हमारा पढ़ा लिखा तबका साइंस अगर बोला जाए तो कान खड़े हो जाते हैं, सुनने के लिए आदमी तड़पता है कि साइंस को क्या किससे जोड़ा जा रहा है, कियामत की अलामतों के साथ समझाया जा रहा है। तो इस रास्ते के जरिए से उसने साइंस और कियामत की अलामतों को सामने रखकर कुरान और हदीस के गलत डेफिनेशन उसने बयान किए, सारी हदीसों को जो है मोड़ ताड़ के, खींच तान करके जो है गलत समझाया। लेकिन दिल्ली वालों ने मार मार के उसको भगाया वहां से। ज्यादा देर तक जो है वो दिल्ली के अंदर टिक नहीं सका, वहां के उलमा ने हरकत में आए, नौजवान दीनदार भाई हरकत में आए आप जैसे, और उसका बोरिया बिस्तर वो अपना लपेट के सीधा लक्ष्मी नगर पहुंचा। इसके अकायद क्या है मैं बात को बताऊंगा, लेकिन इसका पहले उसका बायोग्राफी मैं आपको बता रहा हूं। लक्ष्मी नगर के अंदर भी कुछ दिन मेहनत किया, उसकी दाल वहां भी नहीं गली। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में अब भी उसका गढ़ है और अब भी उसका जो है मेन क्या एक गांव की शक्ल उसकी तैयार कर गया। अब जाहिर सी बात है इसने मंजर आओ अब तक किसी ने आज तक उससे मुलाकात नहीं की, इतना अंदर छुपा हुआ है। बहुत सारे हजरत उलमा ने उसको फेस टू फेस बात करने की, डिबेट और मुनाजरे करने की दावत दी, हिम्मत नहीं है। आप अभी नेट में बयान के बाद नेट में मार उसका नाम मारे शकील इब्ने हनीफ, उसकी फोटो आएगी, शक्ल से खबीस और जहन्नमी लगता है, एक बार उसको जो है देख लीजिए कितना खबीस शैतान। आप सोच भी नहीं सकते कि इतनी लंबी दाढ़ी है, चेहरे पे पगड़ी और टोपी वगैरह रखा हुआ है, और उसके दावे अभी आपको मैं तस्किरा करूंगा, और उसके जो उसने अपने आप को क्या क्या बनाया, जैसे कि कौन बनाया था, खादियानियों का सरदार बनाया था कि गुलाम अहमद, अपने आप को मरियम भी कहा, ईसा अलैहि सलाम भी कहा, ना जाने उसने क्या क्या कहा। वही चीज को अपनाते हुए शकील इब्ने हनीफ जब मंजर आम पे आया, क्योंकि उसके मानने वाले बहुत देर के बाद उससे मिलते हैं, सबसे पहली चीज वो कॉलेज के पढ़े हुए बच्चों को, उसके जितने सारे चेले हैं, उसके जितने सारे मानने वाले हैं, सब काफिर और मुर्तद हैं, जहन में रख लें। वो खुद भी काफिर हैं, वो खुद भी मुर्तद है, उसके मानने वाले सब काफिर और मुर्तद हैं, ये मुत्तफ़क़ फैसला है, इसमें दो राय नहीं है। अब इसकी मेहनत का जो मैदान है, यही पढ़ा लिखा तबका होता है, डॉक्टरों की फील्ड है, और इसी तरीके से जो है बीटेक के बच्चे हैं, आईटी के जो बच्चे हैं, और स्पेशल वो बच्चे जो अपनी इलाका छोड़कर दूसरे बड़े बड़े इलाकों में जाके जो है जॉब करते हैं, बाहर रूम में स्टे करते हैं, ये उनका बड़ा क्या है फील्ड का मैदान है। जाते ही सबसे पहले उनको ये कहा जाता है कि कियामत की अलामत और साइंस के बारे में आपका क्या, आपको मालूम है कियामत की अलामत क्या है, उसके बारे में आपको बता रहा हूं, और प्रेजेंट जो वर्ल्ड की सिचुएशन है वो उसके सामने बयान करते हैं। कयामत की वो अलामतें जो अहादीस मुबारका में आई है, उसको खींच तान करके, तोड़ मोड़ करके, अपनी मेंटालिटी पर, अपने बनाए हुए खास तरीके पर रखकर उसको साइंस पर फिट करते हैं। मिसाल के तौर पर अहादीस में दज्जाल का तस्कर आया, दज्जाल कोई आदमी नहीं है, अमरीका और फ्रांस दोनों बहुत कलेक्टिवली क्या बोलते हैं उनको, दज्जाल बोलते हैं। दोनों को क्या कहते हैं, अमेरिका और फ्रांस को मिला के, दो मुल्कों को मिला के क्या बोल रहा है वो, दज्जाल। दज्जाल कोई आदमी नहीं है, चौकी से मौलाना इधर नहीं, क्योंकि वो चीज आपको समझाने की मिलेगी दलील अहादीस से, जरा चौकी से, दलील अहादीस से। हदीस में आया है
कि दज्जाल की पहचानने की अलामत में एक अलामत यह है कि उसकी पेशानी पर क्या लिखा होगा, काफिर, है कि नहीं। अब उसको साइंस के जरिए से साबित करना चाहता है कि दज्जाल कोई पर्सन नहीं, कोई आदमी नहीं, बल्कि कौन है, अमेरिका और फ्रांस दोनों मुल्क मिला के क्या है, दज्जाल। चाक पीस की सख्त जरूरत है क्योंकि इसको समझाना पड़ेगा वरना फिर नहीं समझ में आएगा, थोड़ा इंतजाम कर दो तब तक मैं बात यही करता हूं। एक दूसरा कहा कि दज्जाल जिस सवारी पर आएगा वो सवारी कोई और नहीं है, वो एयर फ्लाइट है, जेट्स है, और क्या कहते हैं वार्फ में इस्तेमाल किए जाने जंगी बहरी बेड़े हैं, ये सब दज्जाल की क्या सवारियां हैं। और वो हदीस में आया ना, एक आंख से काना होगा, एक आंख रहेगी, उस आंख से मुराद वो सैटेलाइट है जो सारी दुनिया को देख रही है, सारी दुनिया को अपने कंट्रोल में की हुई है। आप कभी सफर करो जीपीएस ट्रैक करोगे कि नहीं करोगे, बिना रहबर के जीपीएस क्या अपने मंजिल तक पहुंचाता कि नहीं पहुंचाता है, टेक्नोलॉजी इतनी है हो चुकी है, जीपीएस के ट्रैक के जरिए आदमी अपने मकाम तक पहुंच रहा है। ठीक है, सैटेलाइट के जरिए से दुनिया का नक्शा इतना छोटा किया गया कि पूरा जीपीएस में ट्रैक किया गया। उस सैटेलाइट की जो है, उस सैटेलाइट को इन लोगों ने क्या बनाया, शकील इब्ने हनीफ के मानने वालों ने खुद उसने कि जो दज्जाल की आंख करार दिया हदीस में, वो दज्जाल की आंख नहीं बल्कि सैटेलाइट है। आप अंदाजा कर सकते हैं कितनी भोंडी बात है अगर हमारा नौजवान जो ये बातें सुन रहा है उसको दज्जाल के बारे में नहीं मालूम होगा, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं मालूम होगा, मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं मालूम होगा, तो वो जल्दी एक्सेप्ट कर लेगा, सही बात है। और अहदीस को अपने बनाए हुए खास एक निजाम के तहत, साइंस के तहत समझाते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे अच्छे खासे जिन उलमा की, बड़ों की सरपरस्ती नहीं होती है, वो उलमा जिन्होंने किसी मदरसे के अंदर उन्होंने इल्म हासिल नहीं किया होता है, वही किताबें वगैरह पढ़ के जो एक लेक्चरर बन जाते हैं और प्रोफेसर बन के जो एक यूट्यूब चैनल खोल के बड़े बड़े जो है क्या करते हैं, सेमिनार्स चलाते हैं, वो ऐसी भड़कते हैं, कुरान और साइंस को जोड़ने की कोशिशें करते हैं। जरा बोर्ड की तरफ कैमरे को फिराई, मैं आपको बताता हूँ, उसने अमेरिका और फ्रांस को क्या कहा था, दज्जाल कहा था। जरा ठीक, मैं उर्दू में लिखता हूँ क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा। ये उर्दू में है, ये अमेरिका है, एक फ्रांस है, उसने क्या कहा, दज्जाल कोई आदमी नहीं है। जबकि हम सब जानते हैं ना, दज्जाल बाकायदा अल्लाह की मखलूक में से एक मखलूक है, संगीन फितना है, हदीस में अभी बताऊंगा उसके सिलसिले में। और उसने दलील जो ली हदीस से ली, कहा कि उसके पेशानी पर क्या लिखा होगा, काफिर। आप जरा गौर कीजिए, उसने कितना फलसफा इस्तेमाल किया है नौजवानों को भड़काने के लिए, काफ अली जबर का फाराजर फिर, जरा इसको मैं आपको ब्रैकेट्स करता हूं, क्या हो गया, उसकी पेशानी पर जो काफिर का लफ्ज लिखा हुआ है वो कोई और नहीं, इंसान नहीं, बल्कि अमेरिका फ्रांस दो, बोथ आर कलेक्टिवली कॉल्ड दज्जाल। दोनों को मिला के क्या कहा जाएगा, दज्जाल आदमी नहीं है, अमेरिका अमेरिका और फ्रांस दो मुल्कों का नाम क्या है, दज्जाल है, उसकी जो काफिर का लफ्ज लिखा हुआ हदीस में है ना वो दलील। समझ गए, चलिए इसी चीज को समझाने की मुझे जरूरत थी। अब ये ऐसी वो चीजें हैं, एक तो हमारा नौजवान की तबका उर्दू पढ़ा लिखा हुआ नहीं होता है, उसने कितनी चालाकी और कितनी चापलूसी के साथ, धोखे के साथ क्या किया, उसने हमारे नौजवानों को भड़काया। मेरा बोर्ड का लिखा हुआ समझ में आया कि नहीं आया, शायद आया होगा अच्छी तरीके से। एक आंख को सैटेलाइट कहा, ये सारी उसकी बातें जो मैंने आपको बताया। अब चलिए अहादीस से सहीहा की तरफ, बुखारी और मुस्लिम तमाम हदीस की छह सही किताबों के अंदर दज्जाल के बारे में क्या हदीस है, सैयदना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल के बारे में क्या हदीस है, खुरूज मेहदी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, मेहदी अलैहिस्सलाम के पैदा होने के सिलसिले में क्या हदीस है। मैं आपको एक टेबल टाइप बताऊंगा, क्योंकि शकील इब्ने हनीफ ने जब अपने इलाके बिहार से दिल्ली आया था तो उस वक्त उसने अपने आप को मेहदी का दावा किया, उसने साइंस को सामने रखकर अमेरिका फ्रांस को दज्जाल साबित किया, और सैटेलाइट को उसकी आंख साबित किया, और बहरी जहाज जो होते हैं जो वार्स के इस्तेमाल जट्स इस्तेमाल किए जाते हैं उसको उसने दज्जाल की सवारी कहा। अब इस सारी चीजें एक तरफ रखिए, उसकी बातें एक तरफ रखिए। अब एक तो यह है, सबसे पहले उसने अपने आप को मेहदी कहा, कहा दिल्ली के अंदर भी कहा, लक्ष्मी नगर के अंदर किया, और फिलहाल अब भी वो उसी पर क्या है, जमा हुआ है। इसी वजह से हमने कहा पहले वो काफिर है, उसके मानने वाले भी मुर्तद और काफिर हैं। उसने सबसे पहले अपने आप को मेहदी होने का दावा किया। बुखारी और मुस्लिम के अंदर एक रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेहदी मेरी नस्ल से होंगे, औलाद फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से होंगे, इस्मुहु इस्मी, उनका नाम मेरा नाम होगा, इस्मु अभी वस्मु अभी, उनके बाप का नाम मेरे बाप के नाम की तरह होगा, उनका नाम भी मोहम्मद होगा, उनके अब्बा का नाम अब्दुल्ला होगा, दोनों हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम, मोहम्मद आबली सलातुल्लाम का इसमें मुबारक, इसमें ग्रामी है,
अब्दुल्ला आपके वालिद माजिद का नाम है, और किसके औलाद से होंगे? हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की नस्ल से होंगे, और मदीनतुल मुनव्वरा में पैदा होंगे। अब इस तरफ आइए, शकील इब्ने हनीफ, उसका नाम शकील है, महदीनी इब्ने हनीफ है, ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला है, मेहदी अली सलाम उनका लकब है ना, उनका असल नाम क्या है? मोहम्मद है। इसका असल नाम क्या है? शकील है। और मेहदी अली सलाम के अब्बा का नाम अब्दुल्ला है, उसके बाद शकील के अब्बा का नाम हनीफ है, और मेहदी अली सलाम मदीनतुल मुनव्वरा पैदा होंगे, और ये शैतान तो बिहार में पैदा हुआ है, और ये औलाद फातिमा में से होंगे मेहदी अली सलाम, और ये तो हिंदुस्तानी नस्ल का है, अरब तो दूर की बात है, हिंदुस्तानी नस्ल का आदमी है। आप देख रहे हैं ना दोनों के अंदर कितना डिफरेंस आ रहा है, बस समझ में आ रही कि नहीं। अब उनके चेलों को एक ही मुंह तोड़ा चाव आप दे सकते हैं कि भाई आपके जिसको आपने मेहदी माना वो तो शकील है, हम जिसके इंतजार में बैठे उनका असल नाम हादिस में क्या आया है? मोहम्मद आया है, ज़हन में रख लीजिए ना, उनके अब्बा का नाम अब्दुल्ला आया है, तुमने जिसको मेहदी माना झूठा मक्कार कज़्ज़ाब, उसका नाम शकील, उसके अब्बा का नाम हनीफ है। यही सारी बातें खत्म हो जाएंगी, वो दम तोड़ के भाग जाएगा, अरे बिहार में पैदा हुआ मेहदी अलैहिस्सलाम तो मदीने में पैदा होंगे। भाई मेहदी से और शकील इब्ने हनीफ से कोई मैच होने वाली चीज ही नहीं है, और जब ये आएंगे पूरी दुनिया में आदल इंसाफ कायम करेंगे, दावा करके 10 साल हुआ कहां इंसाफ है भाई, जुल्म पे जुल्म पड़ता जा रहा है, बात समझ जाएगी नहीं। हदीस में आया है तिर्मिज़ी शरीफ के अंदर कि इमाम मेहदी काबे के पास बैठे तवाफ कर रहे होंगे, कुछ लोग उनको मेहदी समझेंगे और जाके जबरदस्ती इसरार के साथ बैठ करेंगे और इनकार करेंगे कि मैं मेहदी नहीं, है कि नहीं। और खुरासान से एक जमात आएगी और उनके हाथ पर बैत करेगी अब्दालों की, और इनका इसरार होगा तो फिर ये मक्के से मदीना पहुंचेंगे, कौन? इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। फिर ये जमात वहां भी जाएगी 7 अफराद की एक रिवायत के मुताबिक, एक और एक रिवायत के मुताबिक अल्लाह जब ये रात में सोएंगे, अल्लाह उनके सीने में शरे सदर फरमाएंगे, सुबह होकर उनको एहसास होगा कि मैं मेहदी। फिर जिसको अल्लाह ने मेहदी बनाया वो खुद भी क्या नहीं कर रहे हैं, अपने आप को मेहदी का दावा नहीं कर रहे। अब इसके पास कौन सी जमात आएगी खुरासान से, कौन सी अब्दालों की जमात आके इसरार करके तू क्या है मेहदी है, अदल इंसाफ की हुकूमत कायम करेंगे। अब ये मेहदी और शकील इब्ने हनीफ के दरमियान आपसे अच्छी तरह फर्क समझ में आ गया नहीं है, और इंतकाल भी कर जाएंगे और सारे मुसलमान दुनिया भर के उनकी नमाज जनाजा भी अदा करेंगे। जब वो आएंगे तो दज्जाल का खुरूज होगा, दज्जाल निकलेगा कहां से? इराक मुल्क शाम के दरमियानी रास्ते से दज्जाल का खुरूज होगा। तो आगे तो 10 साल हुआ भाई, किसी का खुरूज तो हुआ नहीं, किसका? शकील इब्ने हनीफ जब दावा किया उसने 10 साल पहले दिल्ली में मेहदी का, इली अहादीस आप ज़हन में रख लें। उसने दूसरा दावा किया कि मैं ईसा अलैहि सलाम हूं। अब उसने साइंस के जरिए से नौजवानों को भटकाता है, देखो हर निशानी आ गई, दज्जाल अमेरिका फ्रांस भी आ गया कि नहीं आया, और मुल्क की सबसे पूरी दुनिया की सबसे पावरफुल कंट्रीज हैं, और दज्जाल भी क्या ताकतवर होगा, आंख को उसने सैटेलाइट पर साबित कर दिया। हर चीज साबित करके नौजवान सुनेगा तो भाई हाँ हर चीज साबित हो गई। अब वो खुद नौजवानों से कहलवाएगा उसके चेले, अब इंतजार होगा तो किसका बोलिए? ईसा अलैहि सलाम का। अब तलाश करना किसको? ईसा अलैहि सलाम। वही बैठे हैं औरंगाबाद में जिसका नाम शकील इब्ने हनीफ है, अल्लाह ने उनकी शक्ल में माज़ अल्लाह क्या भेजा है? ईसा अलैहि सलाम को भेजा है। चलो नौजवान क्या हो गए? उसके फिदाई बन गए। अब उसने अपने आप को क्या भी साबित कर दिया? ईसा अलैहि सलाम। अब अच्छी तरह जानते हैं ईसा, उनका ईसा अलैहि सलाम का नाम हजरत ईसा, हजरत ईसा असल नाम है। इब्ने मरियम इस वजह से है कि अल्लाह ने उनको बगैर बाप के पैदा फरमाया है। उमूमन बेटे की नस्बत बाप की तरफ होती है ना, यहाँ तो माँ की तरफ, इस वजह से है कि वो अल्लाह ने इन मसला ईसा का मसल आदम बगैर बाप के पैदा हुए तो उनकी वालदा की तरफ नस्बत कर रहे हैं। तेरा नाम तो शकील बिन हनीफ है, तेरा बाप मौजूद है, तू फितरत के मुताबिक दुनिया में आया ना, तेरा बाप है, तेरी माँ की तरफ तो थोड़ी नस्बत है, और यहां तो ईसा अलैहि सलाम ईसा इब्ने मरियम है। और कुरान करीम में पारा नंबर 6 के अंदर अल्लाह ने यहां तक फरमाया कि ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम की दुनिया में दोबारा आएंगे ना वो, उनकी मौत से पहले सारी दुनिया, सारी ईसाइत दुनिया मुसलमान बन जाएगी। तो आगे 10 साल अभी दावा करके कितने ईसाई तेरे हाथ में इस्लाम कबूल के बताओ ना, नहीं। इल्ला लयुमिनन बिही क़ब्ल मौतिक, अल्फाज़ कुरान में है, ईसा अलैहि सलातो सलाम की वफात से पहले सारी ईसाइयत क्या हो जाएगी? इस्लाम में दाखिल हो जाएगी। समान इब्ने नवास इब्ने समान रज़ी अल्लाह की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा उस वक्त क्या हाल होगा जब तुम्हारे दरमियान में ईसा इब्ने मरियम का नुज़ूल होगा,
सलीब को तोड़ेंगे, क्रॉस तोड़ेंगे उसे, मतलब सारी ईसाइयत किस में आ जाएगी, इस्लाम में आ जाएगी। वला यक्तुलनल खिंजीर, खिंजीर को क्या कर देंगे भाई, खत्म कर देंगे, हुरमत इतनी आम हो जाएगी उसकी के सब उसकी नस्ल ही खत्म हो जाएगी, और तमाम जिजिया को क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। जिजिया काफिर से लिया जाता है ना, टैक्स जो लेंगे मुसलमान किससे लेंगे, काफिर से लेंगे, जब काफिर ही बाकी नहीं रहे दुनिया में तो टैक्स भी नहीं। तेरे आने से ना ईसाइयत टूटी, तेरे आने से ना खिंजीर की नस्ल टूटी, और तो बढ़ती जा रही भी, और तेरे आने से ना जिजिया है। तो ये अहदीस के अंदर ये अलामतें हैं, क्या उस पर ये फिट हो देगी, फिट हो रही है नहीं ना। अब चलिए उसने दज्जाल के सिलसिले में जो बातें साइंस की तहकीक से आपको बताई, अब आखिरी बात मैं आपको बताता हूं, मेहदी अलैहिस्सलाम अलग शख्स हैं, ईसा अलैहिस्सलाम अलग शख्स हैं, और ये शैतान ने शकील इब्न हनीफ दोनों को क्या कर लिया, अपने अंदर समा लिया, मैं मेहदी भी हूं, मैं ईसा अलैहिस्सलाम। आम सी बात है, अगर ये हदीस हमारे जहन में हो तो इंशाल्लाह अल्लाह के जात से उम्मीद है इसके फितने में कोई आ नहीं सकता। मेहदी अलग शख्स हैं, ईसा अलैहिस्सलाम अलग शख्स हैं। मेहदी अलैहिस्सलाम जब असर की नमाज पढ़ा रहे होंगे उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम दिमश्क के सफेद मीनारे पर उतरेंगे और आप उनकी इख्तिदा में नमाज पढ़ेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम मेहदी अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में नमाज पढ़ेंगे, और उस वक्त तक सारी उम्मत मुस्लिमा से इमाम मेहदी ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर क्या किए होंगे, बैठे होंगे, और उन्हीं की इख्तिदा में, ईसा अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में इमाम मेहदी दज्जाल के कत्ल के लिए उस जंग में जो सबसे बड़ी अजीम शान जंग होगी उसमें शामिल होंगे। तो दोनों अलग अलग शख्सियतें हैं। अब आइए तीसरा पॉइंट, उसने दज्जाल अमेरिका और फ्रांस को कहा ना वो काफिर के इस लफ्ज के जरिए से, इसके लिए आप एक बेहतरीन हदीस में आपको मिश्का शरीफ की बताता हूं, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हु की बहुत लंबी हदीस है, मैं बहुत बार यहां बयान कर चुका हूं। उस सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा अपनी आंखों से दुनिया में दज्जाल को देखा, दाब्बा जिसका तज़किरा कुरान में है, एक जानवर जो सारे लोगों को हजर के मैदान में जमा करेगा, उसको भी देखा, दज्जाल को भी अपनी आंखों से देखा है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आकर उसका इकरार किया, ऐसी ऐसी हैकल और शक्ल वाले सूरत को देखा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज्जाल है, एक जानवर को देखा पूरे जिस्म में बाल है, यहां तक कि आंखों की पुतली के अंदर भी उसके बाल है, बड़ा भयानक जानवर है। हाँ, वो भी आसार कयामत में से, आपने जो कयामत में देखना था अल्लाह ने आपको आज ही दिखाया। उसमें है एक तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दसियों और सयों हदीसें ऐसी हैं जिसमें आपने साफ साफ फरमाया वो दज्जाल है, एक आंख से काना है, उसके पेशानी पर कुफर का लफ्ज लिखा हुआ है, एक सहाबी ने बाकायदा अपनी आंख से उसको देखा है, और जब ये निकलेगा मुल्क शाम और इराक के दरमियान से, जमीन के सारे खजाने उसके पीछे पड़ेंगे, अंदर के सारे जो मिनरल्स हैं, प्रीशियस मिनरल्स, सोना चांदी हीरे जवाहरात सब उसके पीछे निकल पड़ेंगे। वरना उसको हासिल करने के लिए अगर हजार लोग भी पड़ेंगे तो 999 मारे जाएंगे, एक बच पाएगा, लेकिन वो दौलत किसी को भी हासिल नहीं, पूरी दुनिया का वो दौरा करेगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में उसकी मिसाल वो या दज्जाल इब्ने कुतुन की तरह है। एक आदमी रहता था मदीना मुनव्वरा में, उसकी मुशाबहत के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया कि उसके इब्ने कुतुन ये दज्जाल गोया इब्ने कुतुन है, सहाबा डरने लगे इब्ने कुतुन ही कहीं दज्जाल ना हो जाए। तो मालूम हुआ कि दज्जाल एक मुस्तकिल आदमी है, अल्लाह के आजमाइश में एक बेहतरीन और संगीन आजमाइश है, उसके हाथ में एक जन्नत है एक जहन्नम है, अल्लाह ने बहुत सारे इख्तियारात उसको दिए हैं, और उस वक्त वो यहूदियों का सरदार होगा। आज देख रहे हैं ना इसराइल के जो हालात, फलस्तीन और गजा के जो हालात हैं, ये होना ही है। ये वीडियो जब सामने आते हैं तो आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल जाते हैं, फिर भी तारीख पर हमारी नजर जाती है तो इत्मीनान होता है कि सारे दुनिया भर के यहूदी अपनी मक्तल की जगह पर जमा हो रहे हैं, अपनी मजबा की जगह पर जमा हो रहे हैं, उनको जमा होना ही है। उस वक्त सारे यहूदियों का क्या होगा, वो दज्जाल सरदार होगा। यहूदी भी एक मसीह मौत का इंतजार कर रहे हैं, उनका मसीह मौत दज्जाल है, हम भी मसीह मौत का इंतजार कर रहे हैं, हमारे कौन है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। तो दज्जाल के बारे में यह हदीसें, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हदीसें आपको सुनाई गई, और इसी तरीके से हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में हदीसें सुनाई गई, और इसकी अपनी तरफ ये हालतें देखिए दोनों में कितना लॉट ऑफ डिफरेंस है कि नहीं है। अब ये नौजवानों को साइंस को सामने रखकर इस तरह की जो है चापलूसियां करते हुए बताते हैं सारी अलामतें हो चुकी हैं, मेहदी और ईसा आना है, वो कहां बैठे हैं, माशाल्लाह औरंगाबाद में है,
आप उन पर बैत कर लो, दुनिया की हर तरह की बुराई से माजल महफूज हो जाओगे, ये उनके समझाने के तरीके हैं। अच्छा, आपको मालूम है अगर उनका जो आदमी दाई होता है वो बातिल फिरके का, जब किसी नौजवान को पूरी तरीके से उसका माइंड वॉश करके अपने कब्जे में उसका पूरा माइंड जो है ये कर लेता है, तो उस वक्त तुझे ज़िले का जो सदर होता है उनकी फ़िरके का, पहले ज़िले के फ़िरके से जो बड़ा उससे मिलाते हैं, फिर स्टेट लेवल के आदमी से मिलाते हैं, कई साल के बाद जब उसकी दिमाग में अच्छा भर जाता है, शकील इब्न हनीफ की मोहब्बत फुल डाली जाती है, जब तड़पता है तो फिर जाके उसको औरंगाबाद छोड़ के उसको क्या करते हैं, उस मरदूत मलऊन शैतान का क्या करते हैं, उसका चेहरा दिखाते हैं। आज तक 10 साल से ज़्यादा अरसा हुआ, हजारों उलमा ने यूट्यूब के जरिए से उसको चैलेंज भी किया, हिम्मत ही नहीं उसको मैदान में आने की। साथ ही सारी बातें ताकतें काफिर जो है हुकूमतें उसका पसे पर्दा क्या कर रही है, उसका सपोर्ट कर रही है, ऐसे लोग बाहर नहीं आएंगे। आपको मालूम है सबसे ज्यादा ये फितना मस्जिदों के अंदर दीनदारों के तबके में पाया गया। भाई मशवरों में बैठते हैं, दीन का काम करते हैं, ऐसे ही तबके के लोग शकील इब्ने हनीफ की भेस में हमारे नौजवानों का ईमान क्या कर रहा है, मुर्तद और जो है सल्फ करने की कोशिशें कर रहे हैं, पहचान भी नहीं पाओगे। यूपी, एमपी, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, पूरे मुल्क का जब जायजा लिया गया तो सबसे ज्यादा महाराष्ट्र के बाद आंध्र तेलंगाना के अंदर हमारे जमाती अहबाब, हमारे दीनदार भाया, पढ़े लिखे दीन का समझ रखने वाले भाया, ये दो स्टेट टॉप पे हैं, उनके फिरके में चले गए। ये मत समझो कि ये फिरका आधुनिक में क्या मौलाना नवा एक फिरका ला लेना, अब भी लड़ को बस हो गया, फिर नवा फिरका इंट्रोड्यूस करे ना, नहीं मत समझो। कोई एक नौजवान भी ऐसा होगा, अल्लाह ना करे, सो बार ना करे, अल्लाह से यही उम्मीद है, लेकिन कोई एक तो जद में उसका पहुंचा होगा ना, ऐसे नौजवान के पास खुद पहुंचे हम, जाके उसको सही बात बताएं। तुम्हारा उठना बैठना हजारों दोस्तों के साथ होता है, इस टॉपिक पर रोजाना बात हो ताकि हमारे नौजवान का ईमान महफूज हो, उसका अकीदा महफूज हो, वो कहीं गलत अकीदे पर जाकर अपनी दुनिया और आखिरत को खराब ना कर ले, अपने आप को मुसलमान समझता रहे, लेकिन इस अकीदे में फंसा हुआ आदमी कब का अल्लाह का अल्लाह के नजदीक काफिर हो चुका है। अल्लाह हमारी सारी उम्मत मुस्लिमा की, हर नौजवान मर्द औरत की, बच्चे बूढ़े के, अल्लाह इस संगीन फितने से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله ولك المجد كله بيدك الامر خير كله انك على كل شيء اے اللہ خصوصا غزہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، جتنے اے اللہ مریض ہیں سب کو صحت عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما، اے اللہ جتنے شہید شہداء ہیں سب کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما، اے اللہ ان کے جیسا ایمان ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ ان کے جیسا جذبہ شہادت شوق شہادت ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ ہر طرح کے ظالم کی ظلم سے حفاظت فرما، اے اللہ فتین کے فتنوں سے حفاظت فرما، شر پسندوں کی شر پسندی سے حفاظت فرما، اے اللہ ظالم کے ظلم سے حفاظت فرما، اے اللہ جو ظالم اس ملک پر ظلم کر رہا ہے، اے اللہ اس ظالم کو دنیا کے اللہ نقشے سے ختم فرما، اے اللہ اس کو ایسی عبرتناک موت عطا فرما تاریخوں میں، اے اللہ وہ ہمیشہ کے لیے اللہ میں اللہ مقلوم رہے، یا اللہ اس ظالم کو یا اللہ برسر عام رسوا فرما، اے اللہ اس ظالم کو برسر عام ذلیل و خوار فرما، اے اللہ ہم سب کی غیبی نصرت مدد شامل حال فرما، اے اللہ ہم سب کے ساتھ غیبی نصرت مدد شامل حال فرما، امت میں جتنے بیمار ہیں یا اللہ ہاسپٹلوں میں زیر علاج ہیں، ڈاکٹروں کے ہاتھوں کا کھلونا تختہ مشق بنے ہوئے ہیں، اے اللہ سب کو صحت عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما، جتنے حادثے میں زخمی شدہ ہے اللہ سب زخمیوں کو اللہ صحت تندرست عطا فرما، اے اللہ جتنے اللہ والدین یہ دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جن کے والدین ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ مجمع کافی دنوں سے اللہ عقیدے کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے، یا اللہ بولنے والے سمجھنے والے سننے والے سب کو اللہ اپنے عقیدے کی تندرستگی کے فیصلے فرما، اپنے عقیدے کی حفاظت کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اس مجلس کی برکت سے ساری امت کے نو مسلمانوں کے عقیدے کی حفاظت فرما، اے اللہ ہر طرح کے اللہ غلط عقائد سے اللہ غلط اللہ نئے نئے سنگین فتنوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ باطل محنتیں اتنی محنت کر رہے ہیں، یا اللہ ہم اپنی غفلت کی زندگی میں یا اللہ مگن ہے، یا اللہ ہم سب کو غفلت کی اللہ زندگی سے نکال کر اے اللہ ایمان اور اے اللہ اس کے اعمال کی اللہ حرکتوں میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرما، ایمان اور عقائد کے اللہ پھیلانے میں اس کی نشر و اشاعت میں اللہ لگے رہنے کی توفیق عطا فرما، جو یہاں بیٹھے ہیں یا اللہ ان کی نیک تمناؤں کو جائز مقاصد کو پورا فرما، جو یہاں نوجوان بیٹھے ہیں یا اللہ ان کی نوجوان اللہ ان کی جوانی کو دین کی شاعت کے لیے قبول فرما، لوگوں کی عقائد کی درستگی کے لیے قبول فرما، اے اللہ جو پڑھ رہے ہیں ان کی تعلیم میں برکت عطا فرما، اے اللہ اچھی ہوئی اللہ ان کو ملازمت نصیب فرما، اے اللہ ان کی اللہ نیک صالح رشتہ عطا فرما، ان کے نیک اولاد عطا فرما، جتنے عمر رسیدہ یہاں بیٹھے ہیں یا اللہ ان کی اللہ عمر میں برکت عطا فرما، اے اللہ ان کے ہاتھ و پیروں میں اللہ قوت و طاقت عطا فرما، ظاہری روحانی طاقت عطا فرما، اے اللہ ہر قسم کے جتنے قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکل صورت پیدا فرما، اے اللہ جتنا جتنا مانگنا ہے بھی بسی کا مانگا ہے، اے اللہ اپنے شان شان ہم سب کو عطا فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، اللہم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان،
جزا الله أن محمد ما هو أهله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب